हेलो दोस्तों, आज हम जिस जीव के बारे में बात करेंगे वे कोई आम जीव नहीं है, क्योंकि पृथ्वी पर ये एकमात्र प्राणी है जो केवल वर्षा की बूंदों से अपनी प्यास बुझाता है। और ये पक्षी है जैकोबियन कोयल। ये तो हो गई जैकोबियन कोयल की बात। अब बात करते हैं सारी कोयलों के ऐसे फैक्ट के बारे में जिन्हें सुनकर आप दंग रह जाएंगे। क्या आप जानते हैं कि कोयल प्रजाति का कोई भी पक्षी अपने बच्चे को खुद नहीं पालता है? ये अपने एक अंडे को किसी दूसरे पक्षी के घोंसले में रख देता है, जिसके बाद वही इस पक्षी के बच्चे को पालता है। बात यहाँ ख़त्म नहीं होती है दोस्तों। अब ज़रा आप इसके बच्चे की हरकतों को देखिए। इसकी अभी आंखें भी नहीं खुली है और ये उस चिड़िया के सारे अंडों को बाहर फेंकने में लग चुका है। काफ़ी जद्दोजहद के बाद ये पहले अंडे को बाहर फेंक ही देता है और ऐसे ही बाद में उन दोनों अंडों को भी बाहर फेंक देता है। Red beak and the constant peeping from the cuckoo prompts the reed warblers to bring it food without a break. Now all the insects and spiders end up in its beak. With such intensive feeding, the young cuckoo reaches its adult size in just 2 weeks. It is so large that when it sits on the nest, it must hold tight so it doesn't fall off. In a strong wind, the nest may even break apart under its weight. Although the cuckoo is by now much bigger than the reed warblers, they still treat it as if it's one of their own nestlings. Even after it has left the nest, they will still feed it. At the end of August, the young cuckoo will start its lonely journey to Africa. It will return next spring, maybe even to the same reed bed.